हाय गाइस वेलकम टुडे वी आर गोइंग टू ग्रेप एम्बेसी नाशिक। तो मैं अभी नाशिक ट्रिप पे गई थी फैमिली के साथ में। तो दिस इज़ द एंट्रेंस। हमने यहाँ एक्सप्लोर किया। ओह माय गॉड, ग्रेप के फार्म में था ये। अच्छे अच्छे क्यूट क्यूट फ्रेम्स भी थे, फोटो बूथ्स टाइप ऑफ। कैन यू फाइंड द ग्रेप्स? ओह माय गॉड, ये ब्लैक ग्रेप का था एक्चुअली। फिर हमने ऑर्डर किया लस्सी, छाछ, जलेबी एंड 10 मिसल पाव। ओह माय गॉड, ये तरी और रिसल एंड पापड़ कॉम्प्लीमेंट्री और ब्लैक रेजिन्स कॉम्प्लीमेंट्री। दिस इज़ माई फैमिली एंड आई एंजॉयड अ लॉट। हमारे ऊपर ऐसे ये ग्रेप्स का वो था फार्म का, और ग्रेप्स ऐसे लटक रहे थे। ओह माय गॉड, इतना क्राउडेड जगह था। और इसमें 2 वेरिएंट्स है, लाइक खटिया, वुडन, झूला वाला टेबल। ओह माय गॉड, और इतना अच्छे से डेकोर किया था, और बहुत ही छोटे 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 स्टॉल्स भी थे यहाँ पे। एंड द फूड वॉज लिटरली अमेजिंग, लाइक तरी वॉज सो ऐसा तीखा तीखा। ओह माय गॉड, एंड ग्रेप थे, ये ब्लैक ग्रेप था। और फिश पा भी था, जैसे छोटे छोटे स्टॉल्स थे। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया फिश पा, पान भी खाया। एंड दैट्स इट। लाइक एंड सब्सक्राइब, बाय।